हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल सीवी कॉन्सेप्ट। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूँ सीलिंग फैन हाइट। दोस्तों सीलिंग फैन की जो हाइट है दोस्तों, ग्राउंड फ्लोर से लेके राइट उसका जो बॉटम होता है राइट फैन का, वहाँ तक दोस्तों उसकी कितनी हाइट होनी चाहिए जिससे दोस्तों हमें मैक्सिमम एयर सर्कुलेशन मिले, या फिर जो फैन है दोस्तों उसकी जो हवा है दोस्तों पूरे रूम में फैले और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों वो अच्छा काम करे राइट दोस्तों। तो वो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि ये जो हाइट है दोस्तों हमारे जो सीलिंग फ्लोरिंग का टॉप है और जो फैन का बॉटम है वो कितनी होनी चाहिए। ओके दोस्तों, कई बार क्या होता है कि हम लोग दोस्तों फैन लगा देते हैं राइट, तो बहुत ज़्यादा ऊपर लगा देते हैं या फिर बहुत ज़्यादा नीचे लगा देते हैं। अगर दोस्तों बहुत ज़्यादा ऊपर लगा दिया है तो फैन की जो हवा है दोस्तों प्रॉपरली हम तक नहीं पहुंच पाती है, और दोस्तों अगर बहुत ज़्यादा नीचे लगा दिया है तो फैन की जो हवा है दोस्तों वो लिमिटेड हो जाती है थोड़े एरिया के लिए। अगर आप फैन के नीचे खड़े रहोगे तो आपको अच्छी हवा मिलेगी राइट, अगर आप फैन से दूर जाओगे तो आपको उतनी अच्छी हवा नहीं मिल पाएगी। तो दोस्तों सबसे ज़्यादा मैटर करता है कि दोस्तों हमें जो है जो फैन की जो हाइट है दोस्तों वो अच्छे से सेट करनी है राइट। तो दोस्तों कितनी हाइट होनी चाहिए दोस्तों, फैन की जो हाइट है वो कम ज़्यादा करने के लिए सबसे उपयोगी चीज़ है दोस्तों ये डिस्टेंस पाइप राइट। जब भी दोस्तों हमें फ़ैन की हाइट मतलब जो फ़ैन का जो सीलिंग से डिस्टेंस हमें बढ़ाना होता है तो दोस्तों हम डिस्टेंस पाइप का यूज़ करते हैं। तो ये जो है दोस्तों ये फ़ैन का डिस्टेंस पाइप है, इसकी लेंथ हम कम ज़्यादा करके ये जो फ़ैन है दोस्तों उसको ऊपर नीचे कर सकते हैं। तो ये दोस्तों कितना ऊपर नीचे करें जिससे हमें मैक्सिमम जो है एयर सर्कुलेशन मिले राइट, पूरे रूम में अच्छी हवा आए राइट, फैन के नीचे ही नहीं बट पूरे रूम में अच्छी सी हवा आए, इसके लिए दोस्तों कितना ये डिस्टेंस पाइप का डिस्टेंस रखना चाहिए राइट दोस्तों। तो आज की वीडियो में मैं वही आपको बताता हूँ। देखिए दोस्तों, अगर दोस्तों आपका जो फ्लोर मतलब सीलिंग की जो हाइट है राइट दोस्तों, ये फ्लोरिंग से सीलिंग की हाइट अगर आपकी 9 फीट है तो दोस्तों आपको जो डिस्टेंस पाइप यूज़ करना है राइट वो 6 इंच का यूज़ करना है। दोस्तों फ़ैन तो सभी स्टैंडर्ड आते हैं राइट, तो जो भी चेंजेस होगा वो ये जो हमारा डिस्टेंस पाइप है सीलिंग से इसमें ही होगा। तो दोस्तों अगर 9 फीट का अगर आपकी सीलिंग की हाइट है तो 6 इंच का पाइप आपको मिनिमम लगाना है, तभी दोस्तों आपको एक जो फ़ैन है राइट उससे दोस्तों अच्छी हवा और पूरे रूम में आपको हवा मिलेगी। अगर दोस्तों आपने 10 फीट आपकी जो सीलिंग हाइट है दोस्तों अगर 10 फीट की है राइट दोस्तों, 1 फीट का जो फेर पड़ गया है तो 10 फीट है तो आपको करीबन 12 इंच का दोस्तों ये आपको ये डिस्टेंस पाइप लगाना है सीलिंग से, तभी दोस्तों अच्छी सी हवा आपको मिल पाएगी। जो भी आपने फ़ैन लगाया, कौन सी भी कंपनी का फ़ैन लगाइए, ये डिस्टेंस बहुत ज़्यादा मैटर करता है। अगर दोस्तों 11 फीट की अगर आपकी सीलिंग की हाइट है, मॉल ज़्यादा दोस्तों ऑफिस बिल्डिंग में या फिर बड़े बड़े कॉरिडोर में दोस्तों ये हाइट ली जाती है, तो वहाँ पे तकरीबन दोस्तों आपको लेना है 1 फीट चेंज मतलब 1.5 फीट के करीब दोस्तों ये हमें डिस्टेंस पाइप लेना है। अगर दोस्तों 12 फीट है आपकी जो ये है दोस्तों राइट सीलिंग की हाइट, तो करीबन आपको ये डिस्टेंस पाइप 2 फीट का लेना है। ओके दोस्तों, इस तरह से दोस्तों अलग अलग फीट के लिए दोस्तों आपको ये लेना है। तो दोस्तों अब देखिए दोस्तों उससे ज़्यादा अगर हाइट है, मैंने आपको जैसे बताया कि मैंने 9 फीट के लिए 6 इंच बताया, 10 फीट के लिए 12 इंच आपको ये जो पाइप है दोस्तों डिस्टेंस पाइप उसकी जो लेंथ हमें लेनी है। 11 फीट के लिए दोस्तों मैंने तकरीबन 1.5 फीट मतलब 18 इंच बताया है राइट, और अगर 12 फुट जाता है तो आपको 24 इंच लेना है, 13 फुट जाता है तो 36 इंच, उसके बाद 14 फीट जाता है तो 48 इंच, और 15 फीट के करीब हो तो आपको 60 इंच के करीब आपको ये जो डिस्टेंस है लेना है, तभी दोस्तों आपको जो है फ़ैन का जो है राइट उसकी मैक्सिमम एफिशिएंसी के दोस्तों आप यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों कैसा लगा आपको ये वीडियो? दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए मेरा चैनल सीवी कॉन्सेप्ट।